दोस्तों नमस्कार। हम लोग आज एक वाटरफॉल जा रहे हैं जो हमारे गांव बिशनपुर से लगभग 5 किलोमीटर के दूरी पे है और हम सारा जर्नी को दिखाएंगे वो वाटरफॉल के बारे में कि मतलब कितना खूबसूरत है वो वादी। तो हमारे साथ बने रहें। हमारे साथ देखिए जो हमारा जो ड्राइवर हैं सन्नी जी हैं। हाय कहो सन्नी। हाय। ये देखिए अमरेश जी हैं हमारे इंजीनियर साहब। अरे विष्णुवर्धन जी हैं, है ना। विष्णुवर्धन जी भी हैं जो गाइड का काम करेंगे। हाँ। ये गौतम जी हैं मुरेठा बन के तैयार हैं। और ये है हमारे सबसे युवा साथी गार्जियन स्वरूप शंकर लाल जी, है ना। और ये इरफान पठान है जो आजकल इंडिया में देखे जा रहे हैं। दाल का मचेले है। ठीक है। और पंडित जी हम लोगों के बीच में हाँ वेद मंत्रों के उच्चारण के साथ हम लोगों को विदा कर रहे हैं। तो इस जर्नी को स्टार्ट करते हैं। हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं अपना जर्नी को। यह है हमारा खेल ग्राउंड बिशनपुर का करगा। और हम लोग अपनी पार्टी ले आते हैं इसी बाबा है और पहाड़ी पर। और यहाँ पर देखिए भारत माता का झंडा तिरंगा कितना शान से लहरा रहा है। रास्ता थोड़ा दुर्गम है और हमारी धनों जो है ऐसा कमजोर पड़ रही है। दिखने लगा है तो सामने आप देख रहे हैं तो पहाड़ियों के बीच में दोनों तरफ से पहाड़ी है और इसमें एक आज दो पहाड़ियों का मिलन जहाँ पर हो रहा है। पीछे से एक छोटी सी पहाड़ी दिख रही है, वही है कोलवा जलप्रपात। में तो हम लोग जाने के लिए निकले हैं। जंगलों की वादियों में हम लोग प्रवेश कर चुके हैं। हम लोग धीरे धीरे पहाड़ी के नज़दीक पहुँच रहे हैं। दूर से देखने में तो लगता है कि बस पास में ही है, लेकिन चले जा रहे हैं लग रहा है और हमसे रूट करके वो दूर चला जा रहा है। हम लोग लगभग आधा दूरी तय कर दिए हैं और गाड़ी यहीं तक रहेगी क्या? चल जाएगी आगे तक है, लेकिन यहाँ तक ही गाड़ी हम लोगों की रहेगी। धन्नों ने बहुत ही साथ दिया, यहाँ तक हम लोगों को पहुँचाया। और सभी साथी आ रहे हैं। जो हमारे एक साथी पीछे रह गए हैं वो भी बस आने ही वाले हैं। जैसे ही वो आते हैं तब हम लोग आगे का प्लानिंग करते हैं। यहाँ से हम लोगों को पैदल जाना पड़ेगा। देखिए बाहर से कुछ लोग सैलानी लोग जो हैं विद फैमिली यहाँ पे आए हुए हैं और ये लोग भी वहीं पर जाने की तैयारी कर रही है। यहाँ से बिल्कुल पास है, वैसे तो दिख रहा है सामने, लेकिन लगभग पहाड़ी रास्ता है तो 1 किलोमीटर की दूरी तो लगभग लग ही जाएगी। हमारे दूसरे साथी भी पहुँच गए हैं। बस पता नहीं कैसे पीछे रह गए थे। इनका बड़ा ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे हम लोग। दोस्तों आज कुछ ज़्यादा ही मज़ा आने वाला है। सभी लोग एक्साइटेड हैं इस नज़ारा को देखने के लिए। यहाँ से जैसा कि बताया कि 1 किलोमीटर लगभग हम लोगों को पैदल चलना होगा। तो अब हम लोग धीरे धीरे पैदल चल रहे हैं। ये रास्ता आप देख रहे होंगे कितना विहंगम है और दृश्य भी बहुत ही खूबसूरत नज़ारा
बोले तो झक्कास। और देखिए हमारे साथी कहाँ रह गए अमरेश जी? आ रहे हैं पीछे पीछे। राम राम सब लोग जा रहे हैं। बड़ा ही मनोरम दृश्य लग रहा है। वैसे ककोलत वाटरफॉल के बारे में खूब सुने हैं, और जब से इसका जीर्णोद्धार हुआ है बाहर के सैलानी काफ़ी लोग आने लगे हैं, इसलिए ककोलत में हमेशा भीड़ भाड़ रहती है। तो जो लोग भीड़ से बचना चाहते हैं वो ये कोलवा वाटरफॉल में की ओर बढ़ते हैं। अब झरना का पानी ये दिखने लगा है दोस्तों, ये कलकल करती झरनाएं बह रही है और बड़ा ही मनोरम दृश्य है, बड़ा ही मनोरम दृश्य। पहाड़ी में चढ़ना हो रहा है हम लोगों को। अब हमारे साथी लोग जो हैं कुछ आगे चढ़ गए हैं और कुछ लोग जो हैं हम लोग पहाड़ से ऊपर चढ़ रहे हैं। मुर्गा के पनीर के सब्जी बड़ा ही सावधानी पूर्वक चढ़ना पड़ रहा है। देखिए कितना दुर्गम रास्ता है और बहुत ही सावधानी से एक एक पैर को हम लोगों को रखना पड़ रहा है। देखिए झरना की आवाज़ें आनी शुरू हो गई है। देख पा रहे होंगे ये वाटरफॉल, कुछ लोग यहाँ पर स्नान कर रहे हैं, लेकिन हम लोग ऊपर की ओर जा रहे हैं। थोड़ा सा और ऊपर की ओर जाएंगे। पहाड़ी रास्ता है और हम लोग उतने अभ्यस्त भी नहीं हैं, इसलिए बहुत ही संभल कर चलना पड़ रहा है। ये फर्स्ट स्टेप में कुछ लोग स्नान कर रहे हैं, सैलानी लोग, आप लोग देख पा रहे होंगे, है ना। लेकिन हम ले चलते हैं इसके ऊपर वाला स्टेप पे। यहाँ का नज़ारा कुछ और है। स्लिप करता है ना, हाँ, कल कल करती धुनिया सुनाई पड़ रही है। देख पा रहे होंगे झरना बहता है यहाँ, जो कि तालाब में नहाना पड़ेगा। देखिए धारा बहता है ना। कुछ साथी लोग जो हैं वो स्नान कर रहे हैं इसके ऊपर वाले कुंड में। ये देखिए मेरे छोटे साथी, क्या बात है जी, मजा आ रहा है? बहुत मजा है। मजा आ रहा है जी। मजा करने के लिए भी जगह है और रास्ता को आप देख पा रहे होंगे कितना कठिन है चलना, लेकिन जब स्ट्रीम लेवल की मजा ली जाती है ना तो इस तरह की पहाड़ियों में चलना ही होता है। थोड़ा सा तो रिस्क लेना पड़ेगा। देख पा रहे होंगे क्या बात है। चलिए आगे बढ़िए। देख पा रहे हैं ना झरना, गर्मी लगने लगी है पहाड़ी चढ़ते चढ़ते। यहाँ का वातावरण तो ठंडा है, लेकिन क्योंकि शारीरिक श्रम हो रहा है इस कारण से थोड़ी गर्मी जो है वो बढ़ गई है। फाइनली हम लोग पहुँच चुके हैं जिस जगह का इंतज़ार था। यहाँ बनाओगे ना? अब सभी साथी लोग जो है तो कोई नहाने की तैयारी कर रहा है, कोई खाना बनाने के लिए अच्छे जगह
की तलाश कर रहा है और हमें लगता है कि वो अच्छी जगह मिल गया है। फाइनली हम लोग डिसाइड कर चुके हैं कि खाना यहीं पर बनाना है और खाना के मेनू में क्या है वो आगे देखेंगे। ये देखिए हमारे पहले हम लोगों से पहले जो भाई बंधु आ चुके हैं उन लोगों ने हम लोगों के लिए चूल्हा छोड़ के गए हैं। इसी चूल्हा पे हम लोग खाना बनाएंगे ना। यहाँ पर खाना बनाने के लिए बढ़िया व्यवस्था है क्योंकि जगह जो है यहाँ पर ठीक है, फैलाक है, बैठने के लिए छायादार भी है। तो खाना हम लोग यहीं पर बनाएंगे और स्नान करने के लिए हम लोग इसके ऊपर वाले तल पे जाएंगे। वहाँ पर शायद आप लोगों को दिख रहा होगा है ना, वहाँ पे जाएंगे तो स्नान करने के लिए वहाँ बेहतर जगह है, लेकिन खाना बनाने के लिए ये जगह हम लोगों को ज़्यादा उपयुक्त लगा है, भीड़ भाड़ भी नहीं है। तो देखते हैं, आगे की तैयारी करते हैं। हम लोग अब खाना बनाने की तैयारी में लग गए हैं। देखिए इधर हम लोग का आज का जो मेनू है वो है बेसन गट्टे की सब्जी और हाँ, जो कि राजस्थान का एक फेवरेट डिश होता है। तो बेसन गट्टे की सब्जी और चावल है, सलाद रहेगा, पापड़ है और साथ में आलू दम है, ककड़ी खीरा। इसमें हमारे रोहित जी लग गए हैं खाना बनाने के लिए। चूल्हा बना बनाया मिल गया, इसलिए हम लोगों का समय का बचत हो गया। और इसमें अभी क्या डाले हैं जी? हाँ, ये आलू बॉयल करने के लिए इसमें डाल दिया गया है। इधर देखिए हमारे बंधु लोग जो हैं वो प्याज काट रहे हैं। इधर बेसन गट्टे के लिए बेसन तैयार है, इसमें मसाला मिला दिया गया है। बस सिर्फ इसमें प्याज अदरक वगैरह मिला करके और इसे रेडी किया जाएगा। बेसन गट्टे जो है वो हमारे संतोष जी बना रहे, शिव शंकर जी बना रहे हैं। हमारे कुछ साथी से बर्दाश्त नहीं हो रहा है ये झरना को देख करके, तो उन्होंने पहले नहाने का ही फैसला ले लिए हैं और वो नहाने के लिए चले गए हैं। देखिए, चलिए उन्हें पहले कुछ देर एंजॉय करने के लिए देते हैं और हम लोग इधर खाना बनाने के लिए लगे हुए हैं। देखिए बेसन गट्टे के लिए बेसन तैयार हो रहा है। इसमें मसाला डाल दिया गया है, प्याज वगैरह। और मसाला क्या डाला गया है वो हिडन है, क्योंकि हम लोग हिडन वाटरफॉल पे आए हुए हैं। तो शंकर जी का ये जो रेसिपी है वो इनका पर्सनल है, वो हम लोग इस रेसिपी को डिकोड नहीं करना चाहेंगे। हम लोगों का बेसन जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया है स्लाइस बनने के लिए। ये देखिए बिल्कुल जो साइज पहले था वो उससे ओवर साइज हो गया है, लगभग डबल। अब ये रेडी है और आगे की प्रक्रिया हम लोग इसे करते हैं। बेसन का स्लाइस कट गया है, अब इसे फ्राई किया जा रहा है बिल्कुल गर्मा गर्म तेल में। देखिए आवाज़ें आ रही है, गर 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 गर। बेसन देखिए लगभग फ्राई हो चुका है। उलटीन इसको, उलटीन जल रहा है। बीच वाला बीच वाला बीच वाला बीच वाला मुंह में तो पानी आ रहा है, लेकिन अब क्या किया जाए, पहले पूरा बन जाएगा उसके बाद खाया जाएगा। हम आलू मार लिए, खिला रहा है। ये देखिए हमारे दो बंधु आलू छील रहे हैं और एक आलू इधर रख रहे हैं, एक आलू डाल दे रहे हैं पेट में। जंगल में खाना बनाने का आनंद ही कुछ अलग होता है और हम लोग इसी आनंद को लुत्फ उठा रहे हैं। देखिए चावल धोने के लिए जा रहे हैं हमारे पठान जी। नेक्स्ट प्रोसेस देखिए, प्याज जल गया है, थोड़ा सा तेल इसमें और डालिए ना, हल्का सा थोड़ा सा तेल डालिए। ठीक है।
इससे कम डालो उसमें बनना है। ये हम लोग का बेसन बिल्कुल फ्राई है। देखिए ग्रेवी बनाने के लिए प्याज मसाला वगैरह डल गया है पानी डालिए उसमें। और बस ग्रेवी कुछ ही देर में तैयार हो जाएगा। हाँ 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 हाँ, देखिए पूरा एकदम तैयार है, ग्रेवी तैयार हो गया है। अब बस सिर्फ इसमें एक उबाल आने की देरी है। जैसे ही उबाल आएगा ये रेडी हो जाएगा। उसके बाद फिर आगे का कार्यक्रम दिखाते हैं। देखिए एकदम पूरा खुशबू जो है वो दिल के अंदर जा रहा है। अब इस देखिए बेसन जो है वो डाला जा रहा है। बर्दाश्त नहीं हुआ, बर्दाश्त नहीं हुआ। चलिए कैसा लग रहा है बेसन खाने में? क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बेहतरीन। अब खाकर ही बताएंगे कि कैसा लग रहा है। जी जी देखिए चावल भी डल गया है, कुछ ही देर में चावल भी रेडी हो जाएगा। सब्जी मास्टर नहा रहे हैं और सब्जी जो है वो बन चुका है। देखिए साइड में रख दिया गया है सब्जी। अब चावल बनेगा, उसके बाद फिर एक डिश और है, उसकी प्रक्रिया हम आगे दिखाएंगे। बन रही है हमारा। जब तक चावल बन रहा है तब तक चलिए आप लोगों को झरने का दृश्य दिखाते हैं। झरना का एक स्टेप देखिए यहाँ पे है, बड़ा ही सुंदर सीढ़ी नुमा। इसमें अंकल जी देखिए स्नान कर रहे हैं और ये देखिए कलकल करती हुई झरना। यह क्या दृश्य है, देखिए दोस्त कितना सुंदर वातावरण है और कितना कलकल करती हुई झरना हम लोग देख पा रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं है, इसके आगे भी झरना है। चलिए कुछ दूर तक चलते हैं और आप लोगों को वहाँ पर भी दिखाते हैं, बने रहिए। देखिए बड़ा ही सुंदर दृश्य, बहुत ही अद्भुत, क्या बात। ये देखिए झरना, यहाँ पर भी नहाने के लिए बहुत ही बेजोड़ जगह है। और शायद इसके आगे भी इस तरह का कई झरना होगा, लेकिन अब पॉसिबल नहीं है आज के डेट में कि हम आप लोगों को उसका दृश्य दिखा पाऊँ। इसलिए यहाँ से हम रिटर्न होते हैं और खुद स्नान करते हैं बाकी साथियों के साथ में, और इसके बाद आपको आगे का व्यू देंगे। दृश्य आप लोगों को यहाँ से दिखा देते हैं नीचे का। देखिए कहाँ है जी, ये देखिए ये ऊपर से नीचे का दृश्य दिखा रहा है, ऊपर से नीचे का दृश्य है। बहुत ही पानी का बहाव बहुत तेज है और ऊपर से जब गिर रहा है तो इसका आनंद ही अलग है। हाँ जी, अब हम लोग नीचे की ओर जा रहे हैं स्नान करने के लिए। डेंजरस मूवमेंट है यहाँ पर, अगर पैर फिसल गया तो सीधे नीचे की ओर गिर जाएंगे लोग, इसलिए बहुत ही सावधानी। जब भी आप पहाड़ी में आते हैं तो थोड़ा सा सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है, और यही सावधानी को बरतते हुए हम आ गए हैं पुनः इस वाटरफॉल की तरफ। यहाँ पर स्नान करेंगे, उसके बाद देखेंगे। अब मैं भी चला स्नान करने के लिए। क्या बात है जी, आइए।
जरा से घूम लीजिए। दोस्तों देखिए क्या नजारा है इधर। इसका जो मजा है कुछ अलग है। आगे बता घर में कर रही है मिल गया देखो नहीं आ रहा आधा घंटा पूजा में और 1 घंटा नीचे धरना पर डांस करके दिखाइए। जितनी डांस सौरभ करेगा। अरे मजा आ गया। अब तो डोंगर भी करेगा घरे घरे पहुंचा जाएगा। चावल उतार लेना, चावल उतार लेना। और हम लोगों का 1 राउंड स्नान हो गया है। अब खाना खाने के बाद सेकंड राउंड आएंगे। सेकेंड राउंड चलेगा। तब तक के लिए मल्टी ट्रिप रहेगा। वीडियो को पॉज करते हैं। हमारे कुछ साथी जो हैं वो बोले कि आलू दम भी बनना चाहिए। आलू दम का बहुत शौकीन है ना, चाहे वो जितना भी वैरायटी रहे, लेकिन आलू दम का मज़ा ही अलग है। तो देखिए आलू दम भी, आलू इधर देखिए उबाल करके रखा हुआ है, और इधर देखिए आलू का दम बनाने के लिए, ग्रेवी के लिए देखिए मसाला तैयार है। सिपाही आंच लगा दीजिए। हमारे एक बंधु ऐसे भी हैं जो पता नहीं नींद में भी शायद वो एक्सरसाइज करते हैं। देखिए पानी में डिप्स मार रहे हैं, पानी में डिप्स। हमारे एक ऐसे भी मित्र हैं पानी में डिप्स मार रहे हैं। पापड़ तो बहुत खाए होंगे, लेकिन रोस्टेड पापड़ का मज़ा ही कुछ अलग होता है। ये देखिए पापड़ भी सीख गया है। अब हम लोगों का खाना तैयार है, सलाद भी हट गया। अब हम लोग चलते हैं खाना खाने के लिए। चलिए हम लोग खाने के लिए जा रहे हैं।
अरे हाँ सही बात है। है आपके लिए देखो थोड़ा लीजिए आप लीजिए। चलो इसमें डालो जी। गौतम इधर, रोहित इधर डालो, इधर डालो, इनको डालो। ये देखिए मेरे थाली में आ गया है बेसन गट्टा। थोड़ा सा ग्रेवी इसमें डालिए, बेसन कम डालिएगा जी। ये देखिए मीनू में एक नया डिश आलू दम है जी। थोड़ा सा डाल मेरे पापा ये वो देखिए हमें डाल दिए कहाँ पर डालें आपका 11 कीजिए ना। सलाद है जी, पापड़ है जी। हो गया जी गौतम जी, रेडी है। पापड़ कैसा है बताइए। पापड़ का स्वाद कुरकुरा है, बड़ा ही मज़ा आ रहा है। और अमरेश जी, हाँ जी, बात बर्तन धोने का आनंद ही कुछ अलग होता है ना। ये देखिए बर्तन वगैरह भी जरा सा देखिए, ये चमका जी नहीं चमक रहा है। चलिए कोई बात नहीं, मैडम चमकाएगी। जितना चमक गया है उतना चमक गया, ठीक है। अब छोड़ दीजिए उसको। इधर देखिए टेक्नोलॉजी का कमाल, पानी देखिए कैसे जा रहा है। अब खाना खाने के बाद एक राउंड फिर से चल रहा है स्नान करने के लिए। चला नीचे नीचे भी मजा। हम लोग दूसरे वाले झरना इसी के नीचे, जहाँ पर वाटर जो है थोड़ा सा और भी ऊपर से गिरता है, वहाँ पर हम लोग चल रहे हैं और वहाँ का दृश्य को देखते हैं। उससे नीचे आने के लिए रास्ता थोड़ा सा ज़्यादा दुर्गम है। ये देखिए कई वाटरफॉल है, यहाँ से भी देखिए बढ़िया व्यू आ रहा है। पहाड़ी में जो है वो थोड़ा सा संभल कर चलना पड़ता है, क्योंकि कहते हैं कि सावधानी हटी दुर्घटना घटी। तो हम लोग काफ़ी सावधानी से चल रहे हैं। कुछ लोग यहाँ पर भी खाना बनाते हैं। और देखिए ऊपर से दृश्य इस तरह का, इसी तरह का एक वाटरफॉल देखिए यहाँ पे है। यहाँ पे भी कुछ लोग नहा सकते हैं और नहाते ही हैं। ये देखिए जो ऊपर वाला जो है काफ़ी देखिए गड्ढा पे है,
हाँ हाँ, काफ़ी गड्ढा में है ये, और हम लोग नीचे जाने का प्रयास कर रहे हैं। थोड़ा सा पत्थर भी जो है वो ज़्यादा चिकना हो चुका है, सावधानी से उतरना पड़ रहा है हम लोगों को। देखिए यहाँ पर तालाब जैसा है, बहुत ही चिकना पत्थर। आनंद तो आना निश्चित है। गौतम का है मे भी, तो देखिए ये तो गड्ढा भी होगा जी हैं? बस इतना ही गड्ढा है। चलिए यहाँ तो आनंद आने वाला है। हम लोग अब दूसरे झरने का आनंद लेंगे। देखिए हमारे हीरो लोग जो है कुछ सारे लोग स्नान करने के लिए कूद रहे हैं। चलिए इसमें बिना नहाने में पुण्य मिलेगा, विधान एकदम नहा के। और यहाँ का आनंद लेते हैं। एक कुंड जैसा बना हुआ है और यहाँ पर तालाब का भी आनंद मिलेगा और झरना का भी आनंद मिलेगा। तो चलते हैं इसमें स्नान करने के लिए। यहाँ पर गड्ढा नहीं कुछ नहीं तो आइए देख ला सब कुछ आइए आइए। जय बजरंगबली, सदा पसंद वीडियो। जय बजरंगबली। सबसे बढ़िया चीज बोलते हैं। देखिए अंदर मजा आ रहा है, तालाब का भी मजा। बहुत देरी रहे, 5 क्लास में लगी हम बताइए आता है नहीं चलो ये एक बार उधर सुने लो अब ये हां मजा नहीं आएगा। हां चलो हम इसमें 3-4 घंटा या 3 घंटा हो जाए। ऐसे कर हाँ ऐसे दिखाना चाहिए, ऐसे सिर्फ करते चाहिए। आ गए हम लोग। अब देखते हैं नेक्स्ट झरना के पास। नेक्स्ट झरना के पास जा रहे हैं और वहाँ का दृश्य आप लोगों को दिखाते हैं। देखिए ये है हिडन वाटरफॉल। हिडन वाटरफॉल के नाम से इसे ही जानते हैं। यह है कोलवा का झरना और देखिए यहाँ पर एक अलग लेवल का ही मजा है दोस्तों। मजा आ गया, मजा आ गया। कोलवा का झरना जिसे हम लोग आज एंजॉय करने के लिए आए। खाना पीना बन गया हम लोगों का। अब अलग अलग झरना में स्नान करते हुए आ रहे हैं और सबसे एक्सट्रीम लेवल का जो सबसे ऊपर से जो गिरता है वो यही झरना है। तो अब हम इस झरने के पास जा रहे हैं, आप लोग भी एंजॉय लीजिए। यहाँ पे भी आते हम लोग। जय सिया राम। वंदे महादेव वंदे से गुलाब उसका एक आ जाइए सामने ऊपर बैठ के ना आइए।
तो खूब नियम है हाथ में लगा के हम भी बैठे हुए थोड़ा गिरेगा ना हटिए पहले आवाज ना कस्टम में पकड़ने वो पापा रो देखिए घूमते क्यों एकरा में वो पापा है घूमते क्यों हां बहुत सही है देखिए ना कोई चाहिए वो आप आके हमला हां ना चल आप ऊपर हां मजा आ गया चलो का डाउनलोड मान ले चल दे रे ये पानी के गिरा आगे अभी का भी आ जाता है बाबू आ जाता आपका वीडियो बनाते हैं हमरा लोग हमरा बनाते हैं आप दोनों आदमी हो जाएंगे आइए वीडियो बना लो फोटो ले ले वीडियो बना लो 30 सेकंड के 30 सेकंड के बना ले क्रिकेट टीम चैंपियन ऐसे नहीं वीडियो बना दीजिए वीडियो बनना है टेंशन कहाँ से आता है नहीं ये तो समझे के मतलब ले सर आप मजा आ गया दोस्तों।
दोनों हट जाइए थोड़ा सामने से। बहुत ही बड़ा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मजा आ गया। तुम बैठ जाओ, तुम आ जाओ। पीछे में आ जाओ, आज ही है ना पीछे में, बैठ जाओ। अब हम लोग बाय बाय। पूरा स्नान कर चुके हैं। अब यहाँ से हम लोग विदा ले रहे हैं। तो आगे का जर्नी दिखाते हैं दोस्तों, चला जाए। चलिए जी, चलिए। और उदय रोहित जी, कैसा लगा यहाँ पर? बहुत मस्त, वेरी वेल डन, वेरी वेल डन, वेरी वेल डन। क्या बात है गौतम जी, आप बताइए। बहुत बढ़िया लगा। हम तो बहुत बार आ चुके हैं। सौरभ जी को तो अच्छा नहीं लगा, कैसा लगा? काफी बढ़िया रहा। मजा आ गया। कमलेश जी, बेसर हमको बहुत टफ लगा। क्या बात है जी, चलो